यार पापा, आपने ये कैसा रूम डिजाइन किया है? जब मैं एक बेड को लगाती हूँ तो ना अलमारी को रख पाती हूँ, ना मैं अपने स्टडी टेबल लगा पाती हूँ, जिसके कारण मैं पढ़ नहीं पाती। और आप बोलते हो कि परीक्षा में 100 में से 100 लाना मैं कैसे लाऊंगी? चंपा बेटी, तुम टेंशन मत लो, मैं अभी तुम्हारा रूम डिजाइन कर देता हूँ, लेकिन तुम परीक्षा में 100 नंबर ही लाना। तो सबसे पहले हम एक स्टील का फ्रेम को बनाएंगे और उनके ऊपर पलाई का कवर को डालकर गधे को डाल देंगे और बगल में हम एक दराज को बनाएंगे जहाँ पर तुम्हारे मनोरंजन किताब रखे जाएंगे। फिर हम बेड के चारों तरफ रेलिंग करके सीढ़ी को लगा देंगे जिससे तुम बेड पर जाके सो सकती हो। फिर नीचे हम एक अलमारी को बनाएंगे जहाँ पर तुम्हारे करोड़ों के कपड़े रखे जाएंगे और बगल में हम एक टीवी को लगा देंगे जिसमें तुम सीरियल को देखो। फिर हम बचे हुए जगह पर हम टेबल को बनाएंगे और उनके ऊपर एक लैपटॉप को रख देंगे जिसमें तुम अपने बॉयफ्रेंड के साथ फ्री फायर खेलो। और अब हमारा रूम तैयार।